Students, welcome back to this session. I am Purvi Mishra from Unacademy, and here I'm going to discuss something that is really, really very important for most of us. No time left for quants, right? 2 mahine bache hain and we have not studied. Okay, humne quants ko kya kara? We took quants like we are left with 2 months. मोस्टली अब जो बच्चों की स्ट्रैटेजी होती है वो ये होती है कि यार 2 महीने बचे हैं, वॉट एवर वी हैव स्टडीड, राइट, वी हैव बीन स्टडिंग सिंस फर्स्ट 1 ईयर, लेट्स से 6 मंथ्स और वॉट एवर टाइम, लेट्स रिवाइज, लेट्स नॉट रीड एनीथिंग न्यू, बट यू आर स्टिल लेफ्ट विथ 2 मंथ्स, डोंट वरी देयर. इस चक्कर में हमने क्या किया, कौन सेक्शन को शायद कहीं ना कहीं इग्नोर कर दिया. वाई? क्योंकि इज दैट इवन इम्पॉर्टेंट? 15 ही तो क्वेश्चन होते हैं, 10th तक की मैथ्स आती है, कर लेंगे. इस चक्कर में हो सकता है यू हैव नॉट फोकस्ड ऑन क्वांट्स दैट मच. सो व्हाट टू डू नाउ व्हेन द टाइम इज नियर, व्हेन यू हैव स्टार्टेड गिविंग मोर मॉक्स एंड यू हैव रियलाइज्ड कि क्वांट्स इज अ सेक्शन दैट वी आर नॉट एबल टू डू, क्योंकि क्वांट्स इतना इजी नहीं रहा द वे इट यूज्ड टू बी. Right, the questions are simple. Like you would say that the questions are simple. हम यही कहेंगे कि questions तो simple हो गए हैं, तो फिर what's the reason we are not able to do that quant section? Right. So I will discuss all those things in this session. First of all, what is the strategy of toppers? ये जो quant section होता है ना, उनके लिए बहुत decisive section होता है. रीजन बींग, आप किसी भी टॉपर से पूछोगे वो कभी ये नहीं कहेगा कि मैंने कौन सेक्शन इग्नोर किया या मैंने कौन सेक्शन छोड़ा. नहीं, मिनिमम 10 क्वेश्चन किए लेकिन एक्यूरेसी से किए. दैट्स द पॉइंट. आपने इंग्लिश पढ़ा या आपने इंग्लिश का पेपर किया, यू हैव डन योर यू नो लीगल, यू हैव डन योर GK, CA, यू हैव डन ऑल दी सेक्शंस, लेकिन यू कैन नॉट बी श्योर ऑफ द एक्यूरेसी के वट एवर आईव डन 100% करेक्ट. बट इन मैथ्स, इन केस ऑफ क्वांट्स or quantitative techniques, you are sure, you know, I have spent, like I've given 3 to 4 minutes or 5 minutes to this question, but I'm sure ki whatever I have done it absolutely, you know, I've done it fine. Maine pura pura question ya pura pura paper, quants ka pura section sahi kiya hai. So you can be sure of the accuracy there. And that is the strategy of toppers. You know, वो चीज़ देखते हैं जहाँ पे उनको लगता है accuracy भी है साथ में speed भी है. और we will be done with this section. Okay. So fine, ठीक है. हमने अभी तक quants को ignore किया है. अभी तक हमने पढ़ना start नहीं किया है. And now when we have started doing mocks, we are freaking out क्योंकि हमें नहीं पता exactly कि करना क्या है. That's okay. We will discuss in this session कि actually what you have to do. First of all, look at the previous year of the CLAT. देखिए अब हमारे पास बहुत ज्यादा टाइम बचा नहीं है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, we'll have to strategize. Look at the previous year questions of the CLAT. आपको क्या दिखेगा, the questions are mostly in the, all the questions are usually in the form of passages. Well, we are getting questions of bar chart, we are getting questions, we might get questions of pie chart and so on, but most of the questions are in the form of passage. So in that case, what do we have to do? Okay, are the questions tough? No, the questions are not tough. So what is tough now? Questions are moderate level questions. So जो चीज tough हुई है वो ये हुई है कि पहले आप you know paper में जाते थे, 15 questions attempt करते थे, 15-20 question quants के attempt करते थे, करके आ जाते थे, that's great. Now you have to attend the same number of questions, लेकिन you also have passages with it. Right? You have to, what do you have to do? We have to look at the data. We have to derive, we have to infer, we have to interpret the data. We also have to, you know, manipulate the data to actually do those 15 questions now. So the section is not tough. The section is time consuming. And this is the difference that toppers understand. Right? And this is the difference that you also need to understand. Fine. So let me, describe what are the things here. What are the things here that you need to do कि ये चीज़ हम कर पाएं और थोड़ा easy way में कर पाएं. यही मैं वापस कहूँगी कि अगर आपने previous questions देखे हों तो आपने ये भी देखा होगा कि जो questions आते हैं they can be adjusted into 2-dimension questions. ऐसे for example we have a passage. I can, you know, जब मैं उस passage को जब मैं उसे interpret करना चाहूँगी I can divide it into 2 parts, rows and column. इससे ज्यादा 2-dimensional क्वेश्चन आएंगे, इससे ज्यादा डायमेंशन के क्वेश्चन आएंगे भी नहीं. और अगर आए तो मेक श्योर कि यू विल बी एबल टू सॉर्ट देम आउट इन 1 टेबल. तो बहुत ज्यादा टफ नहीं है चीजें. नाउ व्हाट आर द पॉइंट्स आई नीड टू कॉन्सेंट्रेट ऑन? 2 महीने बचे हैं, आई हैव नॉट स्टार्टेड स्टडिंग क्वांट्स, सो व्हाट
are the points that I need to know. First of all, the first point that I'll talk about is know your weak points. You are your best judge. Aapko koi teacher, any educator, any of your friend, nobody can tell you out, yaar ye tera weak point hai. What do you have to do? This is your weak point and you have to realize it. So how to actually know our weak points? Kya tarike hai? Pehli cheez, concept. Like these are the ways you have to find. I have to start studying, 2 mahine hai, how to do it. Concept, accuracy, and the third point is speed. Aap apne aap ko in teenon pe judge karenge. And how am I supposed to judge myself? Give the mocks. Okay, 1 week nikalo before doing all these things, before starting a preparation, 5 days to 7 days, anywhere between this time. ये टाइम निकालिए, सिर्फ मॉक दीजिए. सेक्शनल टेस्ट अवेलेबल है अन अकेडमी पे, बहुत सारे सेक्शनल टेस्ट दीजिए. अब इससे क्या होगा, व्हेन यू हैव गिवन दो सेक्शनल टेस्ट और व्हेन यू हैव गिवन द मॉक, यू विल रियलाइज कि दिस इज माय वीक पॉइंट. नोबडी एल्स कैन जज यू. आई एम अगेन सेइंग कि ओनली यू विल बी एबल टू जज योर सेल्फ. मेरा कॉन्सेप्ट वीक है, मेरी एक्यूरेसी वीक है या मेरी स्पीड वीक है. व्हाट इज द थिंग दैट इज वीक देयर? ओके, राइट, जस्ट गिव मी अ सेकेंड. Again, where am I lacking? I'm lacking in concept, I'm lacking in accuracy, I'm lacking in speed. Where I am lacking? So let me come on to the first point. Ki yaar, how to understand ki concept kaise weak hai? How to understand accuracy mein kaha problem hai? How to understand ki yaar, speed mein kaha problem hai? First point, I'll start with concept. Ye mujhe kaise pata padega? You know, I'm giving the mock and I realize ki you know, question में दे रखा है. For example, there is a question that says कि how much 150 is what percent more than 50? This is being asked. Question में दे रखा है. Simple question है कि 150 is what percent more than 50? तो मैंने ना ये कर दिया 150 upon 50 और into 100. या फिर मैंने और ही उल्टा, मैंने 50 अपॉन 150 इनटू 100 कर दिया. यू डिड नॉट रियलाइज व्हाट द क्वेश्चन वाज आस्किंग. द क्वेश्चन वाज आस्किंग कि यार 150 से कितने परसेंट ज्यादा है, मोर. तो इन दैट केस 150 से आपको ये पता लगाना कि 150 से कितना ज्यादा है, इट इज 100 मोर. एंड विद व्हाट वी आर कंपेयरिंग कि 150 50 से कितने परसेंट ज्यादा है. आई एम कंपेयरिंग विद 50, सो 50 विल बी इन द डिनोमिनेटर, सो इट्स बेसिकली 200%. ये तो मेरा आंसर आया ही नहीं कभी, और हो सकता है कि जो मैं गलत कर रहा हूँ ना, ये वाला आंसर मुझे उसमें दे रखा हो, ऑप्शंस में दे रखा हो, तो 110% आई एम गोइंग टू गो रॉन्ग. सो दिस इज कॉल्ड द कॉन्सेप्ट कि आई एम नॉट एक्चुअली एबल टू अंडरस्टैंड कि व्हाट द क्वेश्चन इन द मॉक और एनी अदर पेपर, व्हाट इट इज ट्राइंग टू आस्क. देखिए वो मुझे पूछ क्या रहा है और मुझे जवाब क्या देना है, दैट इज कॉल्ड कॉन्सेप्ट. अगेन आई विल से नोबडी एल्स विल जज यू, या योर फ्रेंड इज नॉट गोइंग टू से कि यार तेरे तो कॉन्सेप्ट ही वीक है. नोबडी इज गोइंग टू से दैट. और मैं कॉन्सेप्ट करने बैठूंगा क्या? एआई, स्टॉप दैट ईगो, डोंट ब्रिंग दैट ईगो. यस, अगर आपसे क्वेश्चन इस तरीके से गलत हो रहे हैं, दैट मीन्स योर कॉन्सेप्ट्स आर वीक. यू विल हैव टू स्टडी, ठीक है. एंड किस तरीके से पढ़ा जाए, टू द पॉइंट पढ़िए. यू नो, यू नहीं कि कॉन्सेप्ट वीक है और टेंशन हो गया, हमें बहुत सारी बुक्स खोल के बैठ गए, हम ये आर एस अग्रवाल भी कर ले, हम ये भी कर ले, हम वो भी कर ले, यूनिवर्सल भी कर ले, हम ये भी कर ले, ऐसा नहीं होता है. राइट, अगेन आई वुड से व्हेन द टाइम इज लेस, यू गो पॉइंट वाइज, यू स्टिक टू योर गन्स कि व्हाट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. आपको पता है कुछ टॉपिक्स, इवन आई गिव यू, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा के देखिए, जो टॉपिक्स आ रहे हैं, परसेंटेज आ रहा है, रेशियो आ रहा है, हमारे पास प्रॉफिट एंड लॉस के क्वेश्चन आए हैं, मेंसुरेशन के क्वेश्चन आए हैं, और एक चीज और होती है सबसे इंपॉर्टेंट, जो कि लिखी भी नहीं होती है, बट दैट इज इंपॉर्टेंट, दैट इज सिंप्लीफिकेशन, ठीक है, द मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर आई बिलीव आफ्टर परसेंटेजेस. सो इन दिस केस ये मेन चैप्टर्स हैं, इन पे फोकस करिए. अगेन आई वुड से कॉन्सेप्ट वीक है, डर के मारे ना बहुत सारी बुक्स खोल के बैठ गए कि हम तो समझ ही नहीं आ रहा है, वी आर स्केयर्ड, दैट्स ओके टू पैनिक, बट टू कम आउट ऑफ दैट पैनिक इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. सो फोकस ऑन दोज थिंग्स के पॉइंट या क्वेश्चन पूछना क्या चाह रहा है, दैट्स कॉल्ड कॉन्सेप्ट बिल्डिंग. एक कॉन्सेप्ट और होता है, डेटा इंटरप्रिटेशन की हम बात कर रहे हैं, तो यार लेट्स से के व्हाट द क्वेश्चन इज ट्राइंग टू आस्क. फॉर एग्जांपल, इट्स अ बार ग्राफ, तो बार ग्राफ के क्वेश्चन किस तरीके से इंटरप्रेट करते हैं. इट्स अ पाई चार्ट, तो पाई चार्ट के क्वेश्चन किस तरीके से इंटरप्रेट करते हैं. दिस इज अगेन एंड द कॉन्सेप्ट, एंड वी आर डीलिंग विद दीज कॉन्सेप्ट वेरी वेल इन आर क्लास. फाइन, आई विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट पॉइंट. द नेक्स्ट पॉइंट दैट आई विल टॉक अबाउट इज एक्यूरेसी.
अब एक्यूरेसी क्या होता है, मेरा कॉन्सेप्ट बढ़िया है, मैं आई हैव सीन द स्टूडेंट्स, यू नो मैक्सिमम आई वुड से 80 to 90% ऑफ द स्टूडेंट्स आर एक्चुअली फेसिंग द प्रॉब्लम ऑफ एक्यूरेसी. व्हाई? कॉन्सेप्ट बढ़िया है, क्वेश्चन देखा एंड आई हैव रिटन द इक्वेशन, आई हैव जॉटेड डाउन द इक्वेशन, आई हैव डन एवरीथिंग, मैंने फॉर्मूले लिख दिया, फॉर्मूले की एप्लीकेशन लिख दी, व्हाट एवर आई वॉन्टेड टू राइट आई हैव रिटन दैट. लेकिन मैंने क्या किया, आई एम नॉट गुड विद माई एक्यूरेसी. फॉर एग्जाम्पल मैंने किया क्या है ना, मैंने ये किया कि मैंने 8 into 8 जो कि 64 होता है, मैंने 56 लिखा. मैंने 100 upon 4 जो कि मुझे पता है 25 होता है, लेकिन मैंने 20 लिखा. राइट? अब यहां से खराब हो जाती है हमारी एक्यूरेसी. हमें दिख रहा है सामने क्वेश्चन क्या है, वी हैव डन एवरीथिंग, लेकिन वो जो कैलकुलेशन वाला पार्ट होता है, वो सिंप्लीफिकेशन वाला पार्ट होता है ना, वो हमने सारा गड़बड़ कर दिया. ये हमारी एक्यूरेसी को डुबा देगा. कॉन्सेप्ट क्लियर है, पता पड़ रहा है क्वेश्चन क्या पूछ रहा है. भाई टेबल भी बना ली, फॉर दैट मैटर मैंने टेबल भी बना ली, मैंने उसको सिंप्लीफाई भी कर लिया, लेकिन मैं यहां अटक गई. बहुत सारे बच्चे अटकते हैं, यू नो आई हैव सीन दिस इन द क्लास. 100 upon 4 दे आर डूइंग 20, उन्हें पता है कि इट इज 25, 8 into 8 मुझे पता है दैट 64, बट आई एम स्टिल गिविंग द आंसर दिस 56. और डू नॉट यू नो अज्यूम कि कंफ्यूजिंग ऑप्शंस नहीं होंगे, कंफ्यूजिंग ऑप्शंस हो सकते हैं. इन दैट केस व्हाट डू वी हैव टू डू इन दिस केस, आई विल गिव यू वन चैप्टर दैट यू हैव टू डू फॉर योर एक्यूरेसी, इन दैट इज सिंप्लीफिकेशन. ठीक है, एक वीक पढ़ लो उस चैप्टर को, एक वीक आपका प्लस माइनस डिवीजन मल्टीप्लिकेशन यू नो डेसिमल फ्रैक्शन सब लाइन पे आ जाएगा, बट मन लगा के पढ़ना पड़ेगा. ठीक है, अब ये है कि मैम हम सिंप्लीफिकेशन करेंगे, हाँ जी यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज है. जब आपकी एक्यूरेसी ही नहीं हो रही है, मैंने पूरी टेबल बना ली, जब मैं ऐड करने जा रही हूँ लास्ट में मैंने एडिशन गलत कर दिया. आई एम टेलिंग यू 90% ऑफ द स्टूडेंट्स आर डूइंग दी क्वेश्चंस रॉन्ग, दैट दे गिविंग रॉन्ग आंसर्स बिकॉज ऑफ दिस एक्यूरेसी. सो मेक श्योर यू इंक्रीज योर एक्यूरेसी. सिंप्लीफिकेशन एक हफ्ते पढ़ लो, या फिर अगेन आई वुड से 5 to 7 days, रीड इट 5 to 7 days, यू विल यू नो यू विल एक्सेल इन डूइंग द कैलकुलेशन. जब तक आप करोगे ना आपको रियलाइज होगा एक हफ्ते बाद तक नहीं, फ्रैक्शन वाली चीजें, फ्रैक्शन आता है हर पार्ट में आएगा, रेशियो प्रोपोर्शन आता है हर पार्ट में आएगा, यू विल रियलाइज कि यार ये चीजें तो ना मैं आई एम एबल टू डू ऑन माई फिंगर्स, आई एम वेरी गुड विद द मेंटल मैथ पार्ट. सो ये उस केस में होगा, एक्यूरेसी इज इंपॉर्टेंट दैट वे. राइट? डू नॉट लूज योर मार्क्स बिकॉज ऑफ एक्यूरेसी. राइट? कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो हमें पता होता है कि दीज थिंग्स आर देयर, बट वी मेस विद दोस इवन आफ्टर डूइंग द क्वेश्चन इवन आफ्टर डूइंग द यू नो इंटरप्रेटिंग द होल क्वेश्चन कंप्लीटली. नेक्स्ट पार्ट आई टॉक अबाउट इज स्पीड. अब स्पीड इज ऑल्सो अ प्रॉब्लम विद द स्टूडेंट्स, और जब हम स्पीड बढ़ाने जाते हैं तो हमने देखा होगा कितनी बार एक्यूरेसी के साथ गड़बड़ हो जाती है, बट दैट्स ओके. अगेन आई विल से दैट्स ओके. अब क्या करिए कि मुझे लग रहा है मेरी एक्यूरेसी भी अच्छी है, मेरा कॉन्सेप्ट भी अच्छा है, लेकिन यू नो आई एम टेकिंग लॉट ऑफ टाइम. तो ये टाइम भी आपको यू नो विद यू नो एक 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 वीक का टाइम लो. फॉर एग्जाम्पल एक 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 वीक का भी नहीं मैं बोलूंगी, सिंस वी डू नॉट हैव दैट मच टाइम. सो आई वुड से के स्टार्ट डूइंग 5 questions in 15 minutes. ठीक है, नेक्स्ट डे आई एम नॉट एक्सपेक्टिंग यू मच, या आफ्टर 2 days गो विथ 6 questions in 15 minutes. बहुत ज्यादा नहीं है, एम ज्यादा नहीं है, लेकिन कंसिस्टेंसी है. एम बहुत बड़ा नहीं कर रहे हम, लेकिन कंसिस्टेंसी रख रहे हैं. फिर क्या करिए विद एक्यूरेसी, ऑल दीज आर रिक्वायर्ड विद एक्यूरेसी, 7 questions करिए इन नेक्स्ट 15 minutes. नहीं, नेक्स्ट डे, एक दिन बाद, 2 दिन बाद 7 questions पे आ रहे हैं. फिर धीरे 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 करके हम विद एक्यूरेसी एंड विद अ स्पीड हम 10 questions कर पा रहे हैं इन आर 15 minutes, एंड यू विल सी दैट विद इन अ मंथ यू आर, क्योंकि ये कंसिस्टेंसी है. स्पीड क्या बढ़ा रहा है, कैलकुलेशन ही तो बढ़ानी, कैलकुलेशन की स्पीड ही तो बढ़ानी. आई विल गिव यू सम ट्रिक्स एंड टिप्स कि हाउ टू एक्चुअली इंक्रीज आवर ट्रिप्स, हाउ टू एक्चुअली इंक्रीज आवर स्पीड, कि हम क्या कर सकते हैं कि हमारी स्पीड बढ़े. ठीक है, वी आर गोइंग टू यूज सम ट्रिक्स, वी यूजुअली डू दैट इन दैट केस. और स्पीड बढ़ाने के मेन तरीके, मेक श्योर यू लर्न सम ऑफ द थिंग्स. ठीक है, आपको जैसे स्कूल में हमें टेबल, मैं भी यही बोलूंगी मैं रटाई जाती थी. क्यों रटाई जाती थी? फायदा ना आज मिलेगा आपको इन एग्जाम्स में, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में. आप करने थोड़ी बैठोगे वहां पे कि यार मेरे को ना 7 into 9 में मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ या मैं कंफ्यूज हो रही हूँ, ऐसा होता है. ठीक है, तो मेक श्योर कि ये चीज ना हो. टेबल्स हमें आती हों, हमें स्क्वेयर्स आते हों अप टिल एटलीस्ट 30, हमें क्यूब्स आते हों अप टिल एटलीस्ट 25, हमें इनके रूट्स निकालने आते हो, वेल वी आर टीचिंग स्क्वायर रूट और क्यूब रूट फाइंड करने की ट्रिक्स वी आर टीचिंग इन द क्लास, जैसे यू कैन फाइंड इट इन सेकेंड्स.
और कौन सी चीज आती है, ये सब मेन इंपॉर्टेंट है. सिंपल मल्टीप्लीकेशंस अच्छे से आते हों, फ्रैक्शंस, सिंप्लीफिकेशंस, डेसिमल, राइट, कन्वर्जन्स. देर आर इट इट इट्स पॉसिबल कि ऐसा हो जाए कि यू नो क्वेश्चन दे रखा है किलोमीटर में, आंसर इज इन मीटर, सो ये कन्वर्जन्स आते हों. ये कुछ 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 चीजें हैं जो कि विल हेल्प यू इम्प्रूव योर स्पीड, क्योंकि वहां बैठ के मुझे सोचना नहीं पड़ रहा है कि मेरे को क्वेश्चन में करना क्या है, क्वेश्चन जा क्या रहा है, वो ऑलरेडी क्लियर है. स्पीड इज के आई जस्ट हैव टू डू दोज क्वेश्चन क्विकली यूजिंग द ट्रिक्स. ओके, दैट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट. प्लीज ट्राई दिस स्ट्रैटेजी के आज 5 क्वेश्चन किए 15 मिनट में, कल 6 किए, देन आफ्टर दैट आई एम मूविंग ऑन टू 7, आई एम मूविंग ऑन टू 10, एंड फाइनली विद द एप्ट एक्यूरेसी आई एम एबल टू डू 15 आउट ऑफ 15 क्वेश्चन इन क्वांट्स. ओके, और अगर एक ऐसा क्वेश्चन आ जाता है जो आपको लग रहा है इट्स टाइम टेकिंग, फाइन, यू कैन, यू नो, यू कैन लीव इट, यू कैन अफोर्ड टू लीव इट. मैंने, आई हैव डन 13 to 14 questions इन 15 मिनट्स, सो इन 15 or 16 मिनट्स यू कैन लीव, यू कैन कंप्लीट योर पेपर एंड यू कैन कम बैक टू दैट क्वेश्चन, नो हार्म इन दैट. नेक्स्ट चीज आती है इन द एंड, आई टेल यू के वट आर द थिंग्स दैट यू नीड टू डू, वट आर द मेन इंपॉर्टेंट चैप्टर्स, मेन ठीक है, स्टार्ट योर प्रिपरेशन राइट फ्रॉम टूडे. Again, I would say the first thing, right, in the end, I'll just describe that. First point, mocks. Start with mocks. Ma'am, direct mocks se start kare? Haan ji. Kyunki mocks se jab tak start nahi karenge, hame pata hi nahi padega ki hum lack kidhar kar rahe hain. Theek hai? Bahut zyada time nahi hai. Jitna time hai, usme pehle ye to pata pade ki work kis cheez pe karna hai. Hum dhoond kya rahe hain karne ke liye. Randomly taking 100 books or taking 10 books and doing so many questions a day but not realizing the problem. The problem, you will find out that problem with the help of either the sectional test or the complete marks. Ki problem yaha hai. Theek hai? Then I have given you 3 points, concept, accuracy and speed. Ye teen cheeze isse solve hoengi, mock dene se. Uske baad, make sure that you know enough tricks. For example, I would simply ask you कि what is, you know, 20% of 80. अगर मैंने आपसे पूछा तो मैं पूरा निकालने नहीं बैठूंगी, मेरे परसेंटेजेस हैं, आई कैन टेक दोज परसेंटेजेस एज मल्टीप्लीकेशन और एज फ्रैक्शंस, फाइन. वॉट इज 25% ऑफ एनीथिंग, 25% इज 1/4, वॉट इज 50% दैट्स हाफ, वॉट इज 75% दैट्स 3/4 ऑफ एनीथिंग, यू नो, फ्रैक्शन में जैसे ही कन्वर्ट किया दैट बिकम्स ईजियर फॉर मी, दैट बिकम्स वे टू ईजियर फॉर मी. What is, let me say, 12.5%, that's nothing but your 1/8, okay, doing it this way, then breaking those percentages, sabse zyada percentages pe aata hai, isliye sabse zyada tricks bhi hum isi ki batate hain, fine, I am having 53% nikalna hai, mujhe 53% of, let me say, I want to find out for, let 80, okay, then in this case, I can break that percent, 50 plus 3, परसेंट ऑफ 80, मैं ऐसे कर सकती हूँ, मुझे पता है व्हाट इज 50%, 50% इज हाफ ऑफ 80, एंड व्हाट इज 3%, यू नो, आई डोंट हैव टू कैलकुलेट, मुझे पूरा उसको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, आई नो कि 3 × 8 करके भी मुझे आंसर मिल जाएगा, दैट्स गोइंग टू गिव मी 20, 240, दैट्स गोइंग टू गिव मी अपॉन, मैम हैविंग 100, सो दैट विल बी 2.4, दिस विल बिकम 42.4 एज द आंसर, दैट वे आई गेट द आंसर. फॉर एग्जाम्पल, यू नो, स्टूडेंट्स इन माई क्लास दे कॉल इट द स्पाइडर मेथड, ये टाइम एंड वर्क पे आते हैं. फॉर एग्जाम्पल, ए इज अ पर्सन हु इज एबल टू डू सम पर्टिकुलर वर्क इन 5 days, लेट अस से बी इज एबल टू डू इट इन 10 days, एंड सी इज एबल टू डू इट इन 12 days. LCM, once you start you know, going through the chapter of simplification, you will be able to take LCM very quickly. The LCM is going to be 60. What I'll do, in this case, now A is taking 5 days, B is taking 10 days, C is taking some particular 12 days to complete a particular work. LCM nikala 60. What does LCM, LCM kya batata hai aapko? That tells me the total work or the total job that is to be done. Uske baad, what I'll do, I'll divide that 60 by 5. I'm going to get 12. 60 by 10, I'm going to get 6 here. And 60 by 12, I'm going to get 5 here. I'll just add it up. Fine. I'll just add it up. Kyunki ye ek ka, ye aata hai 1 day work. This is my 1 day work. A's 1 day work is 12 work. B's 1 day work is 6 work. C's 1 day work is 5. Instead of doing the traditional method, you can use these kind of tricks. मैंने इसको add किया, total में आया मेरे पास 23 work, ठीक है? So per day work
of A is 12 per day work, of B is 6 per day work, of C is 5. I've added per day work, for 23 work finish kar rahe hai. So 60 work, which is our LCM, that's always your total work. 60 work has to be done in, let us say, only 23 days. So kitne din mein kaam khatam hoga, that's going to be 60 upon 23, which will give you 214 by 23, something like that, right? This. So use tricks, and these tricks, we are helping out the students with these kind of tricks in the class. In the end, focus on marks, focus on tricks, focus on problem, ki hame kya problem hai. You will get the solution after you know your problem. Solution bhi maine aapko bata diya yahan pe, par pehle problem figure out karna aapka kaam hai. Ki problem kahan hai, concept mein hai, accuracy mein hai, speed mein hai. And then you have to focus on the main chapters. So I'll tell you the main chapters that you have to focus on. I've given you those chapters before also. Mock dekhiye, mock ya PYQs dekhiye, sabse zyada focus hua hai percentages pe. Then come on to your ratio, then a small portion of mensuration. You know, if you are good with the application, to agar aap keval formula bhi padhenge na mensuration ke, still you will be able to apply them in the paper. To aap formula learn kariye mensuration ke, profit and loss and its application, averages, right? Averages, and the most important thing, simplification. Please focus on this chapter. Simplification is going to give you, if your concepts are clear, simplification is your way to success, right? To clear your all the 15 question in once. All the best, dear students. Start working right from today. Thank you so much. Right. Moreover, I would like to go one more thing. I would like to go through the... Right, there is some news that, or there is some news for upcoming different batches or for the different points. What do you have to do here? What you can do here? Okay. All India mock test, that's for 2023 and 2024. All India mock test for 2023 and 2024 aspirants, CLAT. Mock for CLAT would take place on 16th of October at 2 p.m. and mock for A-Lit would take place on 29th of October at 11 a.m. Do give these mocks, up to 10 rank holders, they are going to get scholarships up to like 20%, 20%, 30%, 50%, and the first rank holder is going to get 100% scholarship. Do not forget to use the code POORVILIFE10 for it. 15 month subscription for CLAT 2024 plus subscription, you have 10% offer price there. It's available only for 42,885, and so on. The iconic subscription is also available at 10% off, but the offer is not going to remain for a long time. So yes, do go for it now. Again, use the code POORVILIFE10, you will get this 10% off. We present you the new YouTube channel, Unacademy Legal World. That's a one-step solution for all the problems that you have or you face in CLAT. We are going to take different topics, different days. Even you can ask, ma'am, this is some problem, or sir, this is some problem, I'm not able to get my head through it. So we can take those sessions here. Scan here right now to subscribe it. Unacademy learners who made it to top NLU, many congratulations to them. Then how is CLAT Iconic program different from PLUS? You have one-to-one live mentorship, live doubt solving, raise a hand, you get priority in the class, and you also have some good notes there, like really good notes. Iconic subscription or your PLUS subscription, right from 3 to 24 months, there are some different prices here. Again, I would say do not forget to use the code POORVILIFE10. Join your DMLU college with Unacademy CLAT. Talk to our counselor. If you have any problem, you can talk to the counselor. Call us on this number Monday to Friday, 10 a.m. to 7 p.m. That was all, dear students. Have a great day. Thank you so much.